हेलो गाइस। आज हमारा खाना थोड़ा लेट बना था तो इसको खाना नहीं मिल पाया तो मैं काम से आया जैसे ही मेरे पास आके बैठ गई। मुझे लेके चल तेरे घर की तरफ, मैं भी देखूं लेके क्या क्या आता है। ओ मेरे महलों में आए ना फकीर भी कोई, ओ तेरी झोंपड़ी